हेलो गाइस, जैसा कि हम देख रहे हैं कि हम कोई भी अपने इसमें सॉन्ग चला रहे हैं तो हमारी इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो हम इसको कैसे सोल्व करें। आप देख सकते हैं कि मैं जो है म्यूट का भी बटन इसमें कर रहा हूँ, लेकिन कोई आवाज़ में फ़र्क नहीं पड़ रहा है। और हम इसको भी प्रेस कर रहे हैं लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा है, और हमारी जबकि यहाँ से आवाज़ जो है फुल है। ठीक है। और यहाँ हम देख सकते हैं कि यहाँ पर भी हमारी जो है आवाज़ यहाँ से भी हमारी फुल है। जब ऐसी कंडीशन आ जाए तो हमें कुछ नहीं करना है। आपको यहाँ पर जाना है, जहाँ पर दो डॉट दिख रहे हैं आपको, यहाँ पर गौर से देखो। अब यहाँ पर जाना है आपको, और यहाँ पर जाने के बाद जो हमारे साउंड का ऑप्शन है इसको ऑन कर देना है। अब आप देखोगे कि हमारे जो है अब जो है हमारा जो है साउंड अब आ जाएगा इसमें। दिखाने में समर्थ आप होते देख हैं। सकते हैं। अखंड ब्रह्मचारियों की महिमा। तो गाइस, आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें।